एक 11 साल का बच्चा नाव में बैठकर ओरा फार्मिंग करता है और आज पूरा इंटरनेट उसका दीवाना हो गया। हर कोई उसके डांस की कॉपी कर रहा है। दोस्तों, इस रेस में एक चीज कॉमन होती है कि हर नाव के सिर पर एक लड़का होता है जो अपनी टीम को मोटिवेट करने के लिए डांस कराता है, और इस डांस करने वाले लड़के को तुकांग तारी कहते। उनमें से एक रियान अरकन था। उसका डांस बहुत अजीब और कूल था, तो किसी ने उसका वीडियो बनाया और टिकटॉक पर डाल दिया। इसके बाद से पूरी दुनिया ने उसका डांस देखा और फिर कॉपी करना शुरू कर दी। इसकी वजह से इंडोनेशिया का टूरिज्म सेक्टर भी बहुत बढ़ने लगा और फिर ये लड़का ओरा फार्मिंग का जनक भी कहा जाने लगा। और इसके बाद इंडोनेशिया सरकार ने उसे 2 करोड़ रुपयों का स्कॉलरशिप भी दिया। उसके बाद इस लड़के ने बताया कि यह डांस उसने बिना किसी तैयारी की